डॉक्टर साहब मेरे भाई को बहुत ज्यादा खांसी है। कहाँ पे है तेरा भाई? वो वहाँ पे पड़ा हुआ है। आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है, अब मैं आ गया हूँ, मैं सब ठीक कर दूंगा। ठीक है फिर चलो। इसको गायब होने वाली खांसी लगी है, इसको मैं क्लिनिक लेके जाता हूँ।